ਜਪੋ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਸਤਨਾਮ ਤਨ ਤਨ ਜਗਤ ਪਤਾ ਸਤਗੁਰੂ ਨਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ अपार अपार कृपा है जो आप सभी संगत हर रोज़ सतगुरु रविदास महाराज जी की पावन पवित्र बाणी का आनंद लेते हैं और सतगुरु रविदास महाराज जी अपनी बानी में फरमाते हैं कि जीव का प्यार उस प्रभु परमात्मा से ऐसे होना चाहिए जैसे पति और पत्नी का प्यार है पत्नी अपना सब कुछ निशावर कर देती है पति पर और पति अपनी पत्नी का ख्याल रखता है उसकी हर जरूरत को पूरी करता है हमें भी ऐसे ही प्रभु परमात्मा से प्यार करना चाहिए और उस पर अपना विश्वास रखकर उसका सिमरण करना चाहिए सतगुरु रविदास महाराज जी इस आत्मा को जो हमारे इस पार्थिव जो शरीर है जिसे हम पांच भौतिक का शरीर कहते हैं जैसे आदमी इस संसार को छोड़ कर जब जाता है तो इस शरीर को पार्थिव शरीर कहा जाता है लेकिन जब तक उस परमात्मा की रू आत्मा इस शरीर में है ये शरीर चलता है उठता है बैठता है घूमता है फिरता है जिस दिन वो आत्मा निकल गई शरीर से उस दिन ये शरीर किसी काम का नहीं रहेगा और इसी आत्मा को उस प्रभु परमात्मा के पत्नी कहा गया है कि ये आत्मा पत्नी है और परमात्मा पति है सतगुरु रविदास मरज भरमाते हैं कि जीव रूपी स्त्री को दुर्लभ जन्म में प्रभु पति को प्राप्त कर सुहागन बनकर लोक परलोक का सुख प्राप्त करने का पावन उपदेश देते हैं सहित सार सुहागन जाने तज अभिमान सुखरलियाँ माने जैसे पति की संभाल को सुहागन जानती है कि अपने पति की देखभाल कैसे करनी है अपने परिवार की देखभाल कैसे करनी है एक सुहागन स्त्री ही जानती है जो अपने अहंकार को छोड़कर पति के साथ आनंद मानती है ऐसे ही पति प्रभु की संभाल तत्वेता रूप में महात्मा सखियां ही जानती है जो अहंकार को त्याग कर प्रभु पति के साथ आनंद मानती है जैसे अपना मायका छोड़कर अपना नाम छोड़कर भाव के जो शादी से पहले नाम लिखा जाता है पहले बेटी का नाम उसके बाद उसके पिता का नाम आता है लेकिन शादी के बाद पहले लड़की का नाम उसके बाद उसके पति का नाम आता है भाव के अपना नाम तक को छोड़ देती है और अपना सब कुछ अपने पति के ऊपर निशावर कर देती है बाबा फरीद महाराज जी वर्णन करते हैं जिना नौ सुहागनी तिना चाकन होर के जिनों का नाम सुहागवंती होता है बाव जिने जिन्हें पति परमात्मा मिल जाता है उनकी दृष्टि किसी और की तरफ नहीं जाती बाप के जिसके पास पति है पति परमात्मा है उस औरत का ध्यान कहीं और दूसरे मर्द पर दूसरे आदमी पर नहीं जाता तन मन देना अंतरख अवरा देख न सुने अपाखे सतगुरु रविदास महाराज ऐसे ही फरमाते हैं जैसे सुहागन स्त्री अपने पति के बिना ना तो किसी और की तरफ मंदे भावना से देखती है और ना ही औरों के वचन बुरी मत सुनती है ना ही किसी और के साथ माड़े वचन बोलते भाव के माड़ी निगाह से किसी की तरफ नहीं देखती और ना ही किसी को देखने देती है इसी तरह महात्मा रूप स्त्री हैं प्रभु पति के आगे अपना तन मन सब कुछ अर्पण कर देती है और कोई भेद नहीं रखते पति प्रभु के बिना किसी देवी देवते के बात में ध्यान नहीं देती कि अगर गुरु है परमात्मा है तो उसी को अपना सब कुछ मानना चाहिए किसी भी देवी देवता के आगे अपना सर या कुछ आगे अपना मन नहीं डोलाना चाहिए भाव के सिर को नहीं झुकाना चाहिए गुरु है तो गुरु ही सब कुछ दे देता है सतगुर कबीर महाराज जी फरमाते हैं तन मन तन गृह सौप शरीर सोई सुहागन कहे कबीर जिसने तन मन धन और घर भाव सब कुछ प्रभु को सौंप दिया है वही स्त्री सुहागन कहलाती है कि भाव जिसने अपना सब कुछ पति के ऊपर निशावर कर दिया वही सुहागन स्त्री कहलाती है शोकत जाने पीर पराई जाके अंतर दर्द न पाई जिन सुहागन स्त्रियों ने अपने प्रभु प्रति से प्रेम नहीं किया कि वो जो दहागन है जिन्होंने अपने पति को छोड़ दिया है वो सहागन स्त्रियों वाले पति प्रेम के वियोग के दुख को क्या समझ सकती है क्या जान सकती है कि जिसने अपने पति को ही छोड़ दिया है वो जो आनंद है जो पति प्रेम का आनंद है वो क्या जानती है जैसे सतगुरु जी वरमाते प्रेम पंथ की पालकी रविदास बैठे आई साचे स्वामी मिलन को आनंद कहो न जाए सतगुरु रविदास महाराज जी फरमाते हैं कि जब हमारा गुरु सतगुर प्रेम की पालकी में बैठकर आता है तो उससे मिलने का जो आनंद है वो लफ्ज़ों में नहीं बोला जाता वो आनंद बयान नहीं किया जा सकता ऐसे ही सतगुर कबीर महाराज जी फरमाते हैं लगी हुई सो जाने पीर जिन को योग की पीड़ा लगी हुई है उस पीड़ा को वही जानता है सतगुर रविदास महाराज जी वर्णन करते हैं जिस लागी पी परम कि सो जाने जरिया के जिसको प्रेम की पीड़ा लगी हुई है वही उस प्रेम की पीड़ा को जान सकता है कि जैसे हमें कोई दुख है तो वो दुख का हमें ही पता लग सकता है अगर हमें कोई सुख मिला है तो उस सुख का हम तभी आनंद मान सकते हैं कि जब हमने कोई दुख देखा हो क्योंकि दुख देखा है तभी हम सुख का आनंद मान सकते हैं या आनंद का अनुभव कर सकते हैं जैसे अमीर आदमी को गरीबी का पता ही नहीं है कि गरीबी क्या होती है ऐसे ही गरीब आदमी को जब पैसा मिलता है तो वो उसका आनंद तभी मानता है कि उसको पता होता है कि गरीबी क्या है क्योंकि जो पीड़ा है जो दर्द है अगर उसको पता होगा तो उसका अपने ख्याल रखेगा कि भाई मेरे को सुख मिला है दुखी दोहागण द्विपकही जिन ने रंतर न निरंतर पगत कीनी। जैसे कुटिल्ला दुखी स्त्री होती है माइके और ससुराल दोनों घर में दोनों तरफ से सुख के वंचित रह जाती है कि जिसने अपने पति को छोड़ दिया सतगुरु दास महाराज जी फरमाते हैं कि वो अपने ससुराल से भी दुखी और मायके में भी दुखी रहती है और सुखों से वंचित रह जाती है ऐसे ही प्रभु को भूली हुई जीव रूपी स्त्री लोक परलोक से सुखों से वंचित रह जाती है लात का पंथ दहिला संग न साथी गमन अकेला के पुरुष लात का रास्ता बहुत कठिन है मरने के बाद जीव आत्मा को अकेले ही ये रास्ता तय करना पड़ता है कि आदमी अकेला आया है अकेला ही जाएगा जहाँ कोई उसका साथी मित्र नहीं होता बाबा वृद्ध महाराज जी वर्णन करते हैं वाट हमारी खरी उडेणी खंडे तीखी बहुत प्याणी कि इस पुल को पार करने वाला मार्ग तलवार की धार से तीखा है और बाल से बरीक है दुखिया दर्द बंद दर आया बहुत प्यास जवाब न पाया हे दुखों के ज्ञाता प्रभु जी दुखी होकर जीव आपके दर पर आता है मेरे मन में आपके दर्शनों की बहुत अभिलाषा है पर जीव को आप कोई उत्तर नहीं देते भाव जीव को दर्शन क्यों नहीं देते कहे रविदास संभ तेरी जो जानो त्यों करो गत मेरी सतगुरु रविदास महाराज जी फरमाते हैं कि हे प्रभु जी मैं आपकी शरण में आया हूँ आप जैसा चाहे उसी तरह मेरा उधार करे जी गुरु पहंग जी हो इस शब्द में सतगुरु रविदास महाराज जी यही भरमाते कि हमें उस प्रभु परमात्मा पर विश्वास जमाकर उसका नाम सिमरन करना चाहिए ऐसे ही सतगुरु रविदास महाराज जी हैं हमारे लिए तो हमें उसका नाम सिमरन कमाई करके अपना जीवन सफला करना चाहिए जय गुरुदेव धन गुरुदेव जी